हेलो दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं द आइकॉनिक फैक्ट एंड आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगा दुनिया का सबसे तेज सबसे फास्टेस्ट वाइंड गस्ट। दुनिया के सबसे फास्टेस्ट वाइंड गस्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ। वैसे जब भी कोई अगर तूफान आता है तो उन सब तूफानों में एक बात कॉमन होती है कि बहुत तेज़ हवाएं चलती है। कुछ की 200 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है, किसी की 100 किलोमीटर की होती है। लेकिन मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा दुनिया की सबसे तेज़ चलने वाली वाइंड गस्ट। तो मैं बता देता हूँ, दुनिया में सबसे तेज़ चलने वाली जो वाइंड गस्ट थी वो ऑस्ट्रेलिया में मतलब ऑब्जर्व की गई थी। और ऑस्ट्रेलिया में उसको ऑब्जर्व किया था जिस तूफान का नाम था ओलिविया। और उसका जो का टॉप स्पीड अगर आपको पता चल गया भाई आश्चर्यचकित हो जाओगे, इतनी ज़्यादा टॉप स्पीड है इसकी है 253 माइल्स प्रति घंटे। मतलब कि ये अगर हवा चले तो 253 माइल्स दूर जा सकता है, इतना तेज़ हवा था इसका, समझ सकते हो। लेकिन ये जो था 253 माइल्स वो कुछ महज 1-2 सेकंड के लिए ही था जो रिकॉर्ड किया गया था। लेकिन उससे पहले जो सबसे तेज़ वाइंड गस्ट था वो वाशिंगटन डीसी में रिकॉर्ड किया गया था, अभी से 62 साल पहले। सन 1934 में वाशिंगटन में सबसे ज़्यादा 231 माइल प्रति घंटे का रिकॉर्ड किया गया था हवा का स्पीड। लेकिन उसको रिकॉर्ड का तोड़ दिया सन 1996 में ऑस्ट्रेलिया के ओलिवा तूफान ने। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको इस टाइप की और वीडियोस पसंद है तो भाई क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब करो एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।